कैदी के मस्तिष्क को स्कैन किया जाता है और उसके लिए नकली यादें बनाई जाती हैं। इन्हें उन्हें उनके अपराधों के लिए दोषी महसूस कराने के लिए डिजाइन किया गया है और इन्हें एआई द्वारा बनाया गया है। फिर कैदी के डीएनए में उन्हें संग्रहित करने के लिए लेजर का उपयोग किया जाता है और इस प्रक्रिया में बस कुछ ही मिनट लगते हैं। एक बार जब उन्हें नई यादें मिल जाती हैं तो कैदी की निगरानी की जाती है और कुछ दिनों के भीतर रिहा कर दिया जाता है। इस विधि का जानवरों पर परीक्षण पहले ही किया जा चुका है, जिसका अर्थ है कि ये जेलें अगले 10 वर्षों के भीतर एक वास्तविकता हो सकती हैं। अगर आपको ये नाम पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।